वेलकम टू फ्रेंजिस्टा विद बी सोनिया बत्रा। आज की रेसिपी है एग मसाला। आपको सबसे पहले एक कढ़ाई लेनी है, उसमें देसी घी डालना है और उसको अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए देसी घी को। और उसमें आप प्याज अच्छी तरह से चॉप करके डाल दीजिए और उसको 3 से 4 मिनट तक अच्छी तरह भूनते रहिए। जब आपके प्याज अच्छे हल्के ब्राउन हो जाएं, ये आपके कम से कम 4 से 5 मिनट लेंगे भूनने में। अब आपने इसमें ग्रीन चिली का पेस्ट डालना है, जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालना है और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, जिससे कि वो भी इसके साथ भून जाए और उनका जो रॉ फ्लेवर है वो निकल जाए। इस तरीके से देख सकते हैं आप। और फिर जब थोड़े से प्याज हमारे ब्राउन कलर के भून जाए तो उसमें नमक डाल दीजिए, रेड चिली पाउडर डाल दीजिए, टर्मेरिक पाउडर डाल दीजिए, गरम मसाला डाल दीजिए और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए, इस तरीके से आपका मसाला भुन जाएगा। आपने इसमें डालना है एग। उसको अच्छी तरह से कट कर लीजिए। आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। मैंने इनको राउंड में कट किया है और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए उसको। एग्स को कैसे पील करना है बॉईल करने के बाद, एक बहुत ही आसान ट्रिक है जो मैंने वीडियो के लास्ट में शेयर की है, और तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अब आने वाला है एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट। आपने इसमें डालना है मक्खन, जिससे कि इसका फ्लेवर बहुत ही मस्त लगेगा। और ये मक्खन डाल दीजिए और अच्छी तरह से इसको पिघलने दीजिए। जो इसका टेस्ट है, वैसे तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, बट अगर आप इसे डालेंगे और बच्चों को खिलाएंगे तो इसका जो टेस्ट है वो ऑसम टेस्ट आता है। देखिए, जब ये मक्खन देखिए अच्छी तरह से पिघलने लगेगा और इसमें मिक्स हो जाएगा, तो आप देखिएगा कि इसका जो फ्लेवर है वो माइंड ब्लोइंग है ना दोस्तों। इतनी आसान रेसिपी। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको इस तरीके की रेसिपी और देखनी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और अगर इस रेसिपी को आप किसी और डिफरेंट तरीके से भी बनाते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप इस तरीके की रेसिपी और किस तरीके से बनाते हैं। और अगर आपने मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो आप मुझे इंस्टा और फेसबुक पे भी फॉलो कर लीजिए। वहां पे मैं बहुत अच्छी अच्छी टिप्स और फोटोज शेयर करती रहती हूँ। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए ईट हेल्दी, स्टे हेल्दी। आपने ये देखिए बॉइल्ड एग लेना है इस तरीके से, और आपने इसको किसी भी अपने जो शेल्फ है किचन की उस पर अच्छी तरह से इस तरीके से रगड़ना है। उसको देखिए, मैंने देखा है आपने चारों तरफ से हो गया है, और आपका जो ये अंगूठा है उससे आपने इसको पील करना है। देख रहे हैं कितनी आसानी से पील हो जाएगा और आपका कितना स्मूथ सरफेस निकलेगा एग का। ये देखिए, आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा छीलने में। मैं आपको एक बार और बताती हूँ कि किस तरीके से करना है। आपने इसको थोड़ा सा टैप करना है और इस तरीके से रगड़ना है उसको, और आपका जो ये है टिप, जो आपकी साइड का पोर्शन है अंगूठे का, उससे आपने छीलना है। तो ये देखिए कितनी आसानी से छिल गया है। ऐसी ही और टिप्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। टिल देन, बाय बाय।